ਅਸਲਾਮੁਅਲੈਕੁਮ ਜੀ ਐਂਡ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਆਦਾਬ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਹੋਸਟ ਸ਼ਾਹਿਦ ਸ਼ਬੀਰ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਰਣਜੀਤ ਨਿਗਾਰਾ ਵਰਡਸ ਦਾ। ਰਣਜੀਤ ਨਿਗਾਰਾ, ਰਣਜੀਤ ਨਿਗਾਰਾ ਇਜ਼ ਅ ਨੋਨ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਆਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਆਫ ਮੰਟੀਕਾ ਸਿਟੀ, ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਸਟੇਟ, USA। ਜੀ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 4-5 ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਔਨਲਾਈਨ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੂ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅਦਭੁਤ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ੍ਰੀ ਪਹਿਲੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਚੋਹਾ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਅਪਡੇਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਵੀ ਅਸੀਂ ਰੀਸਟੋਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਇਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹਿਸਟਰੀ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਅਸਲ ਦਿੱਖ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰਜ਼ਰਵ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਉਹਦੀ ਕਾਰ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਅਸਲ ਲੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਸੋ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਿੱਖ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ, ਔਰ ਵੈਕਟ ਟਰੱਸਟ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਬੋਰਡ ਦੇ, ਔਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲਸ ਦੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਨੂੰ ਸੇਵ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੈਲਪ ਆਊਟ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਬਾਕੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੈਲਪਿੰਗ ਹੈਂਡਸ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਆਰਕੀਟੈਕਟ ਸਾਹਿਬਾ ਰੁਬਾਬ ਫਾਤਮਾ ਚਿਸ਼ਤੀ, ਜੋ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਮੁਕੰਮਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਡਿਟੇਲਸ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਔਰ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਕੀ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਲਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਟਾਈਮ ਫਰੇਮ ਪੂਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਡੇ 1 ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਮਿਡ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਲਾਸਟ ਪੁਆਇੰਟਸ ਜਿੱਧਰ ਨੂੰ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕੀ ਹੋਣ ਲਈ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਰੁਬਾਬ ਫਾਤਮਾ ਚਿਸ਼ਤੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕਿ ਹੈੱਡ ਆਰਕੀਟੈਕਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜੀ। ਜੀ ਰੁਬਾਬ, ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜੀ, ਕੈਸੀ ਹੈਂ ਆਪ, ਖੈਰੀਅਤ ਸੇ ਜੀ? Assalamualaikum ji, mera naam Rubab Fatima Chishti and I am heading the project with Gurdwara Chowa Sahib, and I have been updating you from September till now. September mein when we started doing work, hum aapke detail mein batate rahe hain every quarter ki kis tarike se hum kaam kar rahe hain. Now the project is in the finishing stages and we are very excited about it. Aap dekh rahe hain pura Shahid sahab ne cover kiya hai from ground floor to the roof कि किस तरीके से काम चल रहा है, बाहर के जो रिपेयर वर्क है जो काफ़ी डिटेल्स होती हैं उसमें, पत्तियाँ हैं, दियादान हैं, कबूतरों के घर हैं, उसके अलावा चबूतरे हैं पूरे पूरे खूबसूरत किस्म के, दे हैव बीन रिपेयर्ड। जो चीज़ प्लास्टर में रिपेयर होनी है इट्स बीइंग रिपेयर्ड इन प्लास्टर, और जो चीज़ केरी में रिपेयर हो रही है, आपने देखा है फर्स्ट फ्लोर पर केरी लग रही है, जहाँ पर ब्रिक रिपेयर होनी है वहाँ पर केरी रिपेयर हो रही है, केरी के रिपेयर हो रहे हैं। उसके बाद आपने देखा है फर्स्ट फ्लोर इज़ 95-98% डन प्लास्टर वर्क, और उसमें सिर्फ एक ओब्लीक आर्चेस रह गई हैं विच इज़ अ वेरी डिफिकल्ट टास्क, जो ऊपर आप देख रहे हैं ओब्लीक हैं, जो उसमें आठ फर्मे उसमें लगने हैं, तो हाँ वो आठ फर्मे हैं, तो इट्स लाइक वन डे पर आर्च, वो इतना डिफिकल्ट है। सो दैट्स द ओनली वर्क रिमेनिंग ऑन ग्राउंड फ्लोर। उसके बाद आप बाहर आते हैं तो आपने बाहर एलिवेशन देखी है, द ब्रिक वर्क इज स्टार्टेड, रिपेयर वर्क शुरू हो गया, क्लासिफिकेशन भी दस दी है कि केड़ी केड़ी इट पई हुई है। जहाँ पे जो अभी आप देखेंगे डिस्टिंक्ट आपको नजर आएंगी, चार डिफरेंट साइजेस की ईंटें इस्तेमाल हो गई, जहाँ पे जो ईंट का रेफरेंस हमें मिला है पिछले फसाड से वो वही ईंट का आगे इस्तेमाल हो, और उसी तरह से तारा कट रहा है नीचे, साथ कटाई हो रही है ईंटों की, और उसी तरीके से वो लग रहा है पीछे से, पूरे सूत्र के साथ प्रोपोर्शन आप लेकर आए हैं, ड्राइंग्स की हैं सारी बिफोर एंड आफ्टर। सो उम्मीद यही है हमें इंशाल्लाह कि हम नवंबर तक अपना काम ख़त्म करेंगे और गुरुद्वारा ETPB के हवाले कर देंगे रंजीत नगारा के, फिर आगे देखते हैं क्या होगा। बाउंड्री वॉल का आज इंजीनियर्स की टीम आ रही है, अभी वो पहुंच रहे होंगे 15 मिनट में, ड्राइंग सारी तैयार हैं, स्ट्रक्चर सारा तैयार है, मटीरियल फाइनलाइज्ड है, आज वो आएंगे एक बार साइट देखेंगे, वो हमें बता देंगे कि किस किस पॉइंट से बाउंड्री वॉल बहुत स्टीप है, किस पे कितना टाइम लगेगा, और टाइम ड्यूरेशन क्या होगी, और उसका लाइक तरीकाकार क्या होगा, हम क्योंकि बाउंड्री वॉल आपने देखी है सारी डिफरेंट पॉइंट्स में, इट्स लाइक ABCDEFG पॉइंट्स है टोटल, तो न्यू कंस्ट्रक्शन है, बट वी वॉन्ट के ईजी, बट वी वॉन्ट के अगर 8 पॉइंट्स में बाउंड्री वॉल टर्न होती है ना, तो हम 8 जगह से शुरू कर सकें। दैट्स द मेजर क्वेश्चन आई एम गोइंग टू आस्क देम टुडे, कि ऐसा हो सकता है कि हम 8 डिफरेंट पॉइंट्स पे लेबर लगा लेंगे, ये मुकम्मल करें तो तब तक वो मुकम्मल हो जाए 7 फला, और हमें एक वक्त पे बाउंड्री वॉल कम्प्लीट मिल जाए। अब आप देखेंगे पीछे जो एक पहाड़ी है वो पूरी कोई 220 फुट तक जाती है, तो वी हैव टू लाइक डग इट आउट, और फिर वो मुश्किल काम, और वो मैनुअल डगेंगे किसी जगह पे, यहाँ पे हम एक्सकेवेटर से करा सकते हैं सीधा। सो इट डिपेंड्स, आज सारी जो वर्किंग हो जाती है, आज दो मुख्तलिफ टीमें आ रही हैं ऑफ इंजीनियर्स जो कंस्ट्रक्शन करते हैं, ताकि वो देखें साइट को और हमें अगले हफ्ते में बता दीजिए क्या मुमकिन है, हम कोई लाइक
रियलिस्टिक टाइमलाइन पे चलना चाह रहे हैं या नहीं। और ये आप कह रही हैं कि नवंबर तक वो भी फाइनलाइज पूरा। मैं अभी कुछ नहीं कह सकती लेकिन हाँ जी मैं कह नहीं सकती ना बिकॉज़ आई हैवंट मेट देम एज येट। वो साइट एक बार देख लें आज शाम तक। अच्छा, मेरे पास कोई टाइम लाइन देंगे कि कितनी वो हमें टाइम लाइन देंगे। हमारी तरफ से तो हम कह देंगे ना जी हमें नवंबर में दे रहे हैं। वो बताएंगे डूएबल है या नहीं है और डूएबल है तो किस हद तक वो हमें नवंबर में काम प्रोड्यूस करके दे सकते। इससे जितना मेरा होता है कि जितनी सर्टेन न्यूज़ है ना उतनी सर्टेन न्यूज़ आगे भी बताइए। हमने देखा कि अंदर वाली जो स्टेज वाला पोर्शन है वो हो गया, ग्राउंड फ्लोर का हो गया, सेकंड फ्लोर में बाहर वाली जो थी दाराशाही जो आर्क्स हैं वो भी हो गई, और ऊपर अभी टॉप पे हम गए हैं जहाँ पर टॉप डोम है उसके अंदर जो है वो कॉलमेंट्स वगैरह जो है आपने वो लगा दी है अपनी स्केफोल्डिंग आपकी लगी सूतर लग गया। आगे क्या होने जा रहा है? अच्छा अब शुरू होने लगा है डोम रिपेयर ऊपर से और डोम रिपेयर अंदर से। उसके बाद एक वाटरप्रूफिंग केमिकल है जो आप डोम के लिए लगाते हो ट्रांसपेरेंट, और एक सॉलिड केमिकल है जो आप नीचे लगाते हो। अब अभी तक हमारा रीज़न अप्लाई करने का हमने क्यों नहीं अप्लाई की वाटरप्रूफिंग वो ये है रेन वेट कर रहे थे। हम एक तो रेन वेट कर रहे थे, अभी तक पानी लीक नहीं इवन फ्रॉम द मटेरियल। हमने रिकॉर्डिंग में दिखाया कि पानी लीक है और आपके सामने कितनी बारिश आपने भी देखा बाहर रास्ता पूरा खराब। अब हमने चार डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स किए हैं चार डिफरेंट वाटरप्रूफिंग के जिसको कम से कम डेढ़ महीना चाहिए। आई थिंक विद इन अ वीक और 10 दिन के अंदर अंदर वो मुकम्मल होगा। हम अप्लाई करेंगे और साथ ही गुमटियों पे बिठा देंगे एक बंदे को। गुमटियाँ पहले ब्रिक में बनेंगी उसके बाद उसके ऊपर स्टूको होगा। और गुमटियों की आपने ड्रॉइंग्स देखी हैं, इट्स वेरी इंटेंस डिटेल लाइक पूरे गुरुद्वारे का निचोड़ है गुमटियों। उसी के साथ ही हमने इंशाल्लाह हाँ जी उसके बाद हम लेयर फोर मुकम्मल कर देंगे जो अंदर की है डबल हाइट स्पेस और उसके ऊपर वाली डोम। फिर हम पक्का करनी शुरू वंस इट्स ड्राइड आउट। मैं तो जो वेट कर रहा हूँ सबसे ज्यादा वो मुझे डोम का रह गया कि ये सारा क्रेज खत्म हो गया बाहर वाला क्योंकि ये चीजें खुल के सामने आ गई। तो अब मुझे जो है वो नजर आ रहा है कि गुंबद के ऊपर क्या फिनिशिंग होगी, गुंबद कैसे बनेगा, तो वो वाला मैं वो मतलब कि बड़ी बेचैनी से उसका मैं आपको इंशाल्लाह अगले फेज में डेफिनेटली पहले नीचे वाला जब होगा तो फिर थोड़ा ऊपर तो वो बंदा जब देखता है तो एक क्रेज बढ़ता जाता है। नीचे वाला ज्यादा डैमेज्ड है ना, ऊपर वाला काफी हद तक क्लियर है, नीचे से बहुत डैमेज है, छिलाई करनी पड़ेगी, छिलाई बहुत ज्यादा है, ईंटें बहुत ज्यादा निकलेंगी, फिर ईंटें दाड़ों में फंसेंगी। बिल्कुल, क्योंकि हम नहीं चाह रहे ना कि ईंट लगा दें टेम्पररी तौर पे वो नीचे गिरे। ईंट तो काफी आ गई, आपने देखा है जहाँ ईंट लग रही है उससे पहले पूरा एक दाढ़ निकलती है ताकि ईंट उसमें फंसे। पूरा लगा हुआ है वो साइज वो उस हिसाब से काटते हैं। मैनुअल हम ज्यादा नहीं कर रहे हैं, हम सारा मशीन के थ्रू कर रहे हैं ताकि मोर एक्यूरेसी हो। That's all for now. I think आपकी अगली वीडियो में इंशाल्लाह हमारा ग्राउंड फ्लोर कंप्लीट होगा, बाहर फसाद कंप्लीट होगा। जी इंशाल्लाह विदिन मेरे ख्याल 2 वीक या 1 वीक में दोबारा आना है। नहीं हमने चले हम से. कोशिश करते हैं आपको कुछ नया दिखाने की। बिल्कुल आपने हमारी आई थिंक लोगों की एक्सपेक्टेशंस बढ़ती जा रही हैं। ऐसे काफी प्रेशर है आपको कहें कि हमें कुछ और दिखाएं कुछ और दिखाएं तो ये वो सारा बार बार वीडियो में डिमांड की जा रही है आपसे। तो लोगों की एक्सपेक्टेशंस आपसे हैं। ये बड़ी अच्छी चीज है। हमारी कोशिश ये है हम सरोवर की सफाई शुरू करा दें बरसात के बाद। सही है। ताकि सरोवर भी सेम टाइमलाइन के साथ रेनोवेट हो। तो रंजीत निगारा की तरफ से अभी तक जो है वो दे आर बीइंग वेरी सपोर्टिव। सरोवर का हम प्रपोजल भेज चुके हैं, वी आर वेटिंग फॉर अ गो अहेड, वो हमें देते हैं। अभी हम खुद भी नहीं करना चाह रहे हैं, आपके सामने बरसात है, पानी यहाँ फसलों में ही जाना है। और ऑलरेडी इतना पानी जा रहा है तो हम लोगों के साथ इतना नहीं कर सकते कि फसलें खराब कर दें। तो वी आर जस्ट वेटिंग, आई थिंक अगस्त एंड पे हम इसको ड्रेन आउट कर देंगे एक बार, या अगस्त के मिड में एक बार साफ करेंगे, फिर नया प्रपोजल जाएगा सफाई के बाद जैसे गुरुद्वारे का। क्योंकि हमें मसला ये आ रहा है कि ये सारी ज़मीन गीली है सरोवर के लिए, दैट्स वेरी स्केरी। हमारी बिल्डिंग में भी पानी जा सकता है, तो हमें पूरी की पूरी सरोवर को वाटरप्रूफ करना बहुत जरूरी है ताकि पानी कंटेन रहे, रिटेन रहे अंदर। दूसरी चीज़ जो हम करना चाह रहे हैं, इसका प्रॉपर ऑटोमेटिक ड्रेनेज सिस्टम डालना चाह रहे हैं टिलघन, कि कल को हम या नहीं हैं और आप नहीं हैं और कोई और इसकी सेवा कर रहे हैं, उन्होंने सिर्फ पानी ड्रेन आउट करना है सरोवर साफ। तो फिर जो नीले पानी का कॉन्सेप्ट है ना वो आना शुरू हो जाए। Okay, क्योंकि पानी रिसाइकल हो जा रहा है इस तरीके से। हम आ रहे हैं, कोशिश यही है, अब आगे देखते हैं कितना किस तरीके से एग्जीक्यूट कर पाते हैं। बाकी टीम इज़ बीइंग ऑब्वियसली वेरी सपोर्टिव। अमरीक प्लाहा इज़ अ वेरी एक्टिव मेंबर, वो हमसे मटेरियल का पूछते हैं, कॉम्पोजिशंस का पूछते हैं, वी गेट ईमेल्स, हम उनका फिर रिप्लाई करते हैं विद द एग्जैक्ट थिंग्स जो हम यहाँ पे कर रहे हैं। सो वी आर होपिंग कि कुछ अच्छा प्रोड्यूस कर दें।
थैंक यू। अमरीक पलहा जी के मतलब तो मैं पहले भी प्रोग्राम जो शुरू किया उदो दस्या कि उन्होंने UAE के 40 फोर्ट्स जड़े ने उन्होंने रीस्टोर किया। उन्हों का एक दुनिया के उत्ते नाम है उस सिंह का। तो इस प्रोजेक्ट के पिछे अज रुबाब जी ने तुम दस भी दिता जिदा कि वह सानू गाहे बगाहे साड़ी टीम नू पिछों फीडबैक देंदे रहिंदे ने, पुछदे रहिंदे ने, कैमिकल टैस्ट के बारे भी पुछदे ने, कंपोजिशन भी पुछदे ने, और जिहड़ियां 16 असीं आपां आइटमां जिहड़ियां पाउंदे आ उहनां बारे भी पुछदे किन्नियां किन्नियां पा रहे हो। तो सो ये खाली एक बंदे का काम नहीं हुंदा, इट्स अ टीम वर्क। ये टीम वर्क है और सारे रल मिल के करते हैं और कोई सिर्फ पिछों फीडबैक दिता, कोई इंप्लीमेंट करवाता, किसी की गाइडलाइन होंगी है और कोई इंप्लीमेंट करता है। जिस तरह कि आप अज सारे उस्ताद दिखाए है किड़ा की ला रहा, टीप ला रहा, किनारियां कड़ रहा या कोई भी रिस्टोरेशन का काम कर रहा। तो बहुत वधिया लगा अज रुबाब जी तुहाडे विचार जान के कि तुसीं अगे की करन लई जा रहे हो और टाइम फ्रेम जिहड़ा लोगों नूं आपां अगे दे रहे हैं। डेफिनेटली लोग भी हुण बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होए हुए ने कि भी आखिर फाइनल जदों होना है, गुरु घर खुलना है, लोगों ने आना है। तो लोगों दी बड़ियां उम्मीदां ने और लोग अगले गुरु घर प्रिजर्व करन दी गल कर रहे हैं। और मेरी वीडियोज़ के थले, रणजीत निगारा की वीडियो के थले बहुत लंबी लिस्ट लगी हुई है। कदी साढ़े को आ रहा है कि तुसीं अमृतसर साहब के जिहड़ा अंडरग्राउंड चैंबर निकले वो दी सेवा रणजीत निगारा लै ले। कदी लाहौर का कोई गुरु घर की फोटो पा दिंदा कि भी इहदी सेवा जिहड़ी है रणजीत निगारा नूं करनी चाहीदी है। कदी नॉर्थ वैसट के, कदी पिशावर के, मतलब कि मुख्तलिफ जगह तो सानू तस्वीरां और ईमेल्स वसूल हो रही ने और प्रैशर बहुत वध रहा है कि क्योंकि आपां अपनी टीम के नाल एक ऐसा तुहानू आइडिया दिता है पूरे वर्ल्ड विच कि गुरु घर इदा भी रीस्टोर किए जा सकते हैं जिस तरह के पिछे तुहानू गुरु घर नज़र आ रहा है। ना कि ढा ढेरी करके, ना कि उन्होंने डिस्ट्रॉय करके दोबारा तो नवीं बिल्डिंगा मार्बल ला के खड़िया की, यही कच चूना गेरी और यही सुरखे दे नाल आपां बहुत कुछ रिपेयर कर सकते हैं जिदा कि साड़ी टीम ने सारा कुछ करके दिखाया है। और रणजीत निगारा ने साबित किया है कि टाटेरी करना जड़ा जरूरी नहीं है, चीज़ा जड़िया ने उन्होंने रीस्टोर भी किया जा सकता। कीप सपोर्ट द रणजीत निगारा एंड शेयर दिस वीडियो एज यू कैन प्लीज़। सानू थोड़ी सपोर्ट की लोड़ है, अगर तुसी कुछ नहीं कर सकते तो तुसी वीडियो नू ज़्यादा स्प्रैड करो, पिक्चर्स नू स्प्रैड करो, लोगों तक जानकारी दो। जब लोगों नू जानकारी होएगी आवाज़ राइज़ अप होएगी और बाकी टीमों तक भी। असं ये नहीं है कि असं कहने कि दुनिया तेन मुला काम जो सिर्फ रणजीत निगारा को, बाकी टीम्स भी जड़िया ने कॉपी कर चंगा काम जोड़ा उन्होंने कोई भी कॉपी कर सकता इन बिल्कुल जी इंस्पायर होना चाहिए और उन्होंने चीज़ों तो सीखना चाहिए। तो मैं भी कहाँगा कि बाकी जिन्या भी कार सेवा टीम लगिया ने उन्होंने रणजीत निगारा और रणजीत निगारा की टीम तो सीखना चाहिए कि चीज़ा इदा भी प्रिजर्व हो सकदियां ने। मैं हाँ तुहाडा अपना होस्ट शाहिद शबीर बाबा जी और तुसी देख रहे हो गुरद्वारा श्री पहली पातशाही चौहा बाबा गुरु नानक साहिब। ये सरोवर जिहड़ा है, आओ जी जरा अगे आओ, चौहा जिहड़ा है वह सामने जिस वजह नाल इस गुरु घर नूं चौहा बाबा गुरु नानक साहिब कहा जाता, कॉर्नर दे विच जिथों अमृत निकल रहा है, अमृत कुंड निकल रहा है, उस जगह वजह नाल इहनूं चौहा कहा जाता है। चौहा की थोड़ी जिनी हिस्टरी मैं रिपीट करता चला क्योंकि कुछ स्रोते साढ़े नवें हुंदे ने। यह बिल्डिंग जिहड़ी नज़र आ रही है बाबा गुरु नानक साहिब जदों अपनी चौथी उदासी करके, अपना चौथा सफ़र करके वापस आ रहे सन टिल्ला जोगियां तो, गोष्ठी करके आ रहे सन जोगियां दे नाल, जो कि जिन्हों के सिद्ध गोष्ठी कहा जाता है, सिद्धनाथ बालक दे नाल गलबात करके या बाल गुंदाई दे नाल करके जो वापस आए सन, जो इस जगह उत्ते आके बैठे सन। और इतों जिहड़ा सी जल प्रगटिया सी बाबा जी जिथे जिथे गए ने, जिस तरह के तुहानूं पता ही है पंजा साहिब की कोतक का भी पता है, फिर उस तो बाद जिहड़ी बगदाद वाली कोतक का भी पता है। और अगर देखा जाए जिन्नियां इंपोर्टेंट जगह वो ने पंजा साहिब और बगदाद वाला जिहड़ा चश्मा, उन्ना ही ये जगह जिहड़ी है इंपोर्टेंट है जिन्हों के चौहा बाबा। चौहा का कॉन्सैप्ट की है, चौहे का मतलब है चवा, चौहा पोठोहारी लैंग्वेज या नॉर्थ वैसट की बोली दे विच जिहड़ा स्परिंग वाटर है किसी पत्थर चो फुटना, किसी मिट्टी चो फुटना, धारा बन के निकलना और निकलते ही रहना कॉन्टीन्यू, उन्होंने चौहा कहा जाता, स्परिंग वाटर चौहा कहा जाता है। तो सो यदी छोटी जिनी नाल ही जुड़ी हुई है हिस्टरी ता कि तुहानू पता चले कि आप किस चीज़ में रीस्टोर करन दी गल कर रहे हैं। वैसे तो कह लो तुसी कि चश्मा बाबा गुरु नानक साहब जिहड़ा है कोहाट शहर दे विच भी है और उस तो बाद हंगू दे विच भी बाबा जी का चश्मा है, यानी कि बाबा जी जिस जिस जगह पर बैठे जिते जिते तपस्या की उत्थे उत्थे लोगों वास्ते उन्होंने पानी की रब तो इल्तजा की और वह पानी उस जगह तो फुटिया भी है और वह पानी अज तक लोग यूज़ भी कर रहे हैं। रब रखा, फिर हाज़र होवांगे।